প্রায়েণ দেবমুনয়ো সবিমুক্তিকামা মৌনম চরন্তি বিজনেন পার্থনিষ্ঠা নৈতান বিহায় কৃপণান বিমুমুক্ষুয়েক নান্যম তদস্য শরণম ভ্রমতো নুপশ্যে। প্রায়েণ দেবমুনয়ো সবিমুক্তিকামা মৌনম চরন্তি বিজনেন পার্থনিষ্ঠা নৈতান বিহায় কৃপণান বিমুমুক্ষুয়েক নান্যম তদস্য শরণম ভ্রমতো নুপশ্যে। গৌড়ীয় গোষ্ঠীপতি শিশিল ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী গোস্বামী ঠাকুর প্রভুপাজী নে বতায়ে, ইয়ে মায়া কা ফন্দা সে এক বদ্ধ জীব কো বাহার নিকল কর ভগবত চরণ মে পৌঁছানে কা যে ব্যবস্থা, এ কিতনা বড়া চিজ হ্যায়, কিতনা বড়া ভাবনা হ্যায়, কিতনা বড়া কর্তব্য হ্যায়, আম আদমি ইয়ে সমঝ নেই পাতা। গৌড়ীয় গোষ্ঠীপতি ভক্তি সিদ্ধান্ত সরস্বতী গোস্বামী ঠাকুর প্রভুপাদজি নে বতায়ে, এক বদ্ধ জীব কো মহামায়া কা কারাগার সে উদ্ধার করকে উসকো ভগবত চরণ মে পৌঁছানে কা যো জুমা হ্যায়, এ কিতনা বড়া কর্তব্য হ্যায়, কিতনা বড়া বিষয় হ্যায়, কমন পিপল দে ক্যান নট রিয়ালাইজ দিস পয়েন্ট। বদ্ধ জীব মায়া কবলিত হ্যায়। ভক্তি বিনোদ ঠাকুরজি নে সুন্দর বতায়ে, কৃষ্ণ নে প্রশ্ন কিয়া, মহারাজ মায়া ক্যা চিজ হ্যায়? হর আদমি বোলতে রহতে হ্যায় মায়া মায়া মায়া, হাম তো সমঝতে নেই মায়া ক্যা চিজ হ্যায়। ভক্তি বিনোদ ঠাকুর নে এক সুন্দর সিম্পল অ্যান্সার দিয়ে, ভক্তি বিনোদ ঠাকুরজি নে বতায়ে, ভগবত কা ভগবান কা যো স্বরূপ শক্তি হ্যায়, যো লোক বহুত দিন সে জনম জনম সে পক্কা সন্ত মহাত্মা কা গৌড়ীয় বাণী শুনতে আ রে হ্যায়, দে ক্যান রিয়ালাইজ, বাট কমন পিপল দে আর ফার্স্ট টাইম অ্যাটেন্ডিং মি, দে ক্যান নট রিয়ালাইজ ফুললি। আই ক্যান ট্রাই টু এক্সপ্লেন প্রপারলি, বাট ইট ডিপেন্ডস। এনিওয়ে ভক্তি বিনোদ ঠাকুরজি নে বতায়ে, ঠাকুরজি হ্যায়, ঠাকুরজি কা স্বরূপ শক্তি হ্যায় অন্তরঙ্গা, জগৎ মে শুননে বালা বহুত কম হ্যায়, সচ্চা শুননে বালা। ঠাকুরজি কা অন্তরঙ্গা শক্তি হ্যায়, ভক্তি বিনোদ ঠাকুর কে রে হ্যায় ভেরি সিম্পলি, ভগবান কা অন্তরঙ্গা শক্তি হ্যায়, স্বরূপ শক্তি হ্যায়। এ স্বরূপ শক্তি কা বাহার এক শক্তি হ্যায় বোলকর মহসুস হো রা হ্যায়, লেকিন এ শক্তি নহীঁ রহনে সে ও শক্তি কা এ শক্তি নহীঁ রহনে সে এ শক্তি কা এক্সিস্টেন্স নহীঁ রহতা। ভেরি সিম্পল, ভগবান কা স্বরূপ শক্তি হ্যায়, এই আসলি শক্তি হ্যায়। ভগবান কা স্বরূপ শক্তি কা বাহার এক অলগ সা শক্তি হ্যায় বোলকর মহসুস হতা হ্যায়, লেকিন এ অন্তরঙ্গা ইন্টারনাল পটেন্সি এ অন্তরঙ্গা স্বরূপ শক্তি নহীঁ রহনে সে এ শক্তি কা কোই এক্সিস্টেন্স নহীঁ হতা, ইসকা নাম মায়া শক্তি। বহুত সিম্পলি বতায়া, লেকিন সমঝনে কা বাহার কোই সমঝ নেই পায়েগা, বহুত সিম্পল লেকিন সমঝ নেই পায়েগা। ইসকো এক উদাহরণ কে দ্বারা বোলা যায় তো ইউ ক্যান রিয়ালাইজ সমথিং। ভক্তি বিনোদ ঠাকুরজি কা কহনে কা মতলব হ্যায়, ঠাকুরজি কা অন্তরঙ্গ শক্তি আসলি শক্তি হ্যায়, অন্তরঙ্গ শক্তি। এই অন্তরঙ্গ শক্তি কা বাহার এক শক্তি লগতা হ্যায়, লেকিন এ শক্তি রহনে সে ইসকা এক্সিস্টেন্স নেই হ্যায়, উসকা নাম হ্যায় মায়া শক্তি। ওর এক উদাহরণ কে দ্বারা ব্যাখ্যা করে তো আচ্ছা লাগে। এক আদমি এক লাইট সোর্স কা এগেনস্ট মে খড়া হুয়া হ্যায়,
एक लाइट सोर्स है, इसका सामने खड़ा हुआ है, तो नेचुरली इसका एक शैडो, इसका एक शैडो पीछे पड़ेगा। लाइट का आमना सामने खड़ा होने से एक शैडो यू कैन सी बैक साइड। लेकिन ये जो ओरिजिनल बॉडी है तुम्हारा, मेटेरियल बॉडी, मेटेरियल बॉडी, लेकिन ये बॉडी नहीं रहने से पीछे जो शैडो है, ये शैडो का कोई चांस नहीं है। दिस बॉडी इज देयर, दैट्स व्हाई यू कैन फाइंड शैडो। यही बात को और खुल्लाम खुल्ला शास्त्रों में बताए गए दैट दिस मेटेरियल वर्ल्ड इज द परवर्टेड रिफ्लेक्शन ऑफ द ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड। ये जगत में जो कुछ हो रहा है, जो कुछ दिखाई पड़ रहा है, ये प्रमाण कर रहा है कि अपरागिक जगत में एक असली जगह है, जो जहाँ विशुद्ध स्वरूप सब कुछ है। यहाँ सब कुछ है, लेकिन यहाँ जो कुछ भी है सब मिलावटी है, मिक्सचर, माया का स्वाद, प्रपंच का स्वाद, मेटेरियल जगत का मैटर एंड एंटी मैटर। बड़े बड़े साइंटिस्ट लोग बहुत दिन से रिसर्च करते आ रहे हैं, वो लोग रिसर्च करते करते थक गया, बोले महाराज सब चीज़ का एक विपरीत चीज़ है। जैसे अच्छा है तो बुरा भी है, लाइट है तो रोशनी है तो अंधेरा है, भला है तो बुरा है, सब कुछ है ना, सिनोनिम एंटोनिम पड़ा है। साइंटिस्ट लोग बोल रहा है जब ये जो तुम्हारा मैटर है, मैटर जब है तो जरूर एंटी मैटर जरूर है। मैटर जब है, ये मेटेरियल वर्ल्ड इज मैटर है, एंटी मैटर मस्ट बी देयर बट वी कैन नॉट रियलाइज एंटी मैटर है। एंटी मैटर मीन स्पिरिचुअल थिंग, एंटी मैटर मीन मैटर का अगेंस्ट, मतलब ये अचेतन है, चेतन है। चेतन राज्य का जो खबर है, मैसेज है, जितना भी प्रवचन सुनो मार्केट में, यू कैन नॉट रियलाइज। करोड़ों जन्म तक सुनते रहो मार्केट का प्रवचन, बट यू कैन नॉट रियलाइज। द डे आई स्टार्टेड स्पीकिंग, जिस दिन हम बोलना शुरू कर दिया, उसमें वाइटल बहुत कुछ बताया, इतना चिल्ला चिल्ला के बताया, लायन का मापिक, आदमी सोचा कि महाराज बड़ा गुस्सादार है। ये लोग जानते ही नहीं किसको प्यार बोला जाता है, किसको नकली प्यार बोला जाता है, समझ में नहीं। पिता माता एक नॉटी बॉय, बदमाश लड़का को थप्पड़ लगाता है, एक थप्पड़। इसका मतलब ये नहीं पिता माता शत्रु है बच्चा का, ये नहीं। पिता माता बदमाश लड़का को शासन करता है, इसका पीछे बहुत गहरा विचार है, बहुत प्रीति है, प्रेम है, इसीलिए ये प्रीति एक थप्पड़ का रूप धारण करके सामने आए। बल्कि ये थप्पड़ नहीं, ये प्रीति है, प्यार है। उस दिन बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज बताया, जिसका इच्छा है तो सुन ले, लेकिन क्वेश्चन करने से और क्लियर होता है। उस दिन बताया था, इफ आई सीक द पाथ लीडिंग टू द एब्सोल्यूट गुड, देन आई मस्ट इग्नोर काउंटलेस वॉइसेस ऑफ पॉपुलर विजडम एंड लिसन ओनली टू दैट ऑफ द रियलाइज्ड सोल। दुनिया का जितना सारे उपदेष्टा एडवाइजर मेरा सामने आया, आकिन मानो मैं किसी का एडवाइस नहीं लिया, सुनते रह गया। एक्स मिशन, वाई मिशन, इधर उधर सब बुद्धि देते रहे, महाराज ये करो वो करो, किसी का विचार मेरा अच्छा नहीं लगा। यहाँ तक कि मेरा जन्म से, मेरा जो जन्म हुआ था, जन्म से मैं एक्स मिशन का एकदम बराबरी रहा था। मतलब हमारा जो बिल्डिंग था वो इधर से देखो तो पूरा मिशन में क्या हो रहा है सब दिखाई पड़ता है। वो मिशन का एक्टिविटीज़, वो मिशन का क्रियाक्रम, वो मिशन का जो एडवाइस, मेरा दिल को टच नहीं कर सका। मेरा घर ऐसा जगह था
इतना इम्पोर्टेंट जगह था जहाँ हर मिशन का आदमी आते रहते थे, कोई क्रिश्चियन मिशन, कोई एक्स वाई मिशन आते रहते थे, बाइबल देते थे, कोई ये देते थे, हम लेते थे सम्मान करके, पैसा भी देते थे बस। लेकिन जब हम क्वेश्चन करते थे दे कैन नॉट स्पीक क्लियरली, क्योंकि मेरा जन्म जन्म का संस्कार है अंतर में, मेरा जो पूर्व पूर्व जन्म का जो ज्ञान है, ये स्वाभाविक रूप के ये लोगों को हम क्वेश्चन करें तो उत्तर दे नहीं सके। जैसे उदाहरण दे उसका बात अपना ओरिजिनल टॉपिक्स पे आए, बाइबल में लिखा हुआ है जो आदमी पाप कर रहा है सो अनंत काल के लिए नरक में जाए, और जो पुण्य कर्म करे सो अनंत कर्म काल के लिए इन्फिनिटी पीरियड के लिए हेवन स्वर्ग में जाए। तो एक्स मिशन वाइस मिशन जो मिशन से आया हम प्रश्न करी, ये ठाकुर जी का तो कोई विचार नहीं हुआ, ये आपका ठाकुर जी का तो कोई विचार नहीं हुआ, कोई अगर अन्याय करे वो अनंत काल के लिए नरक में जाए, और जो पुण्य करे अनंत काल, तो विचार ठीक नहीं हुआ आपका, बाइबल में ये विचार कौन लिखा है, ये हाउ इज दैट पॉसिबल। क्योंकि पिता माता क्या करता है, पनिशमेंट देके फिर रेक्टिफाई करके ले लेता है गोदी में, वो उत्तर नहीं दे पाया। फिर एक्स मिशन वाई मिशन उसका साथ उधर के कोई काम पे लिए गया था, एक महाराज का साथ देखा हुआ, तो थोड़ा बातों बातों में आया। हम बोला देखा आपका बचपन में मैं पढ़ा था, मजबूरी था क्योंकि एडुकेशन में ये सब था फालतू चीज़, मैं क्या करूँ, जीवे प्रेम करे जय जन सही जन सेवी जय ईश्वर, जीवों का ऊपर जो प्रेम करता है वो ईश्वर प्रेम है और अलग सा कुछ नहीं है। हम बोला ठीक है, आपका कोई महात्मा अगर ये बात बोला है जीवे प्रेम करे जय जन सही जन सेवी जय, यही ईश्वर का सेवा है, इसका सेवा अलग से कुछ नहीं है, ठीक है आपका किसी महात्मा ने ये बात अगर बोला है वो अपना जिंदगी में पालन करके देखा है क्या? बोला हाँ देखा है। हम बोला तो देखा तो नहीं है पालन करके, अगर पालन करके देखा है तो उसका जिंदगी में उल्टा क्यों देखा जाता, स्वाभाविक है जो बोल रहा है जीवे प्रेम करे जे जन सही जन सभी जे ईश्वर, यही ईश्वर सेवा है, उसका मतलब है मायावादी, अर्थात ईश्वर बोल के कोई कुछ नहीं है, जीव जो कुछ है वो सभी ईश्वर सेवा ही। लेकिन ये विचार तो शास्त्रों में नहीं है, और आपका महात्मा जो ये बोला है वो खोद क्यों मछली मांस खाया, जब जीव है मछली भी एक जीव है, मछली भी तो जीव है ना, उसको खाया है, लिखा है किताब में तुम्हारा उसका लाइफ हिस्ट्री में सब कुछ लिखा हुआ है, तो मछली क्या जीव नहीं है, मछली को काट के खाया है, तो जीवे प्रेम एक ही जीव का ऊपर प्रेम हुआ, ये जीवों का ऊपर प्रेम दर्शन हुआ, आप क्या समझते हो, कुछ जवाब नहीं दे पाया। इसलिए फालतू फिलोसॉफी फॉल्स फिलोसॉफी ऑल ओवर द वर्ल्ड गोइंग ऑन। गौड़िया मठ का क्रिया जो टॉपिक्स रखा था ठाकुर जी का क्या इच्छा मैं जानता नहीं, एक एक टॉपिक्स अगर सात दिन तक एक एक टॉपिक्स चर्चा अगर हो पाता तो क्लियर हो जाता गौड़िया मठ क्या चीज है, हम लोग क्यों आए हैं, कर्तव्य क्या है और अभी क्या कर रहा है, सब क्लियर हो जाता, साइंटिफिक एक्यूरेट डेफिनेशन। ठाकुर जी का क्या इच्छा है बाद में देखा जाएगा। तो कहने का मतलब यह है भक्ति विनोद ठाकुर कह रहे हैं कि माया आप लोगों का अनुभव में नहीं आ रहा है, बट माया इज देयर, आपका जो जड़ मन है माइंड है ये भी है, लेकिन माइंड का कोई अस्तित्व एग्जिस्टेंस दिखाई नहीं पड़ता, दिखाई पड़ता है माइंड को छो सके हैं, लेकिन गीता में तो भगवान बोला ये सब मैटर है, भूमि राप अनलो खंग मनो वायु फंग मनो बुद्धि रेवच अहंकार इति अम्मे प्रकृति रष्टता। भगवान गीता में बोला भूमि राप अनलो खंग वायु खंग मनो बुद्धि रेवच, बोला ना ये सब प्रकृति का एट फोल्ड एक्सप्रेशन, आठ किस्म का एक्सप्रेशन है, सब मैटर मैटर है ना, आपका जो अहंकार है बुद्धि है मन है सब तो सब मेटेरियल चीज है, अर्थात
मेरा कहने का मतलब ये है, इफ यू लाइक टू एंगेज योर ब्रेन, आपका अगर बुद्धि को इस्तेमाल करना चाहो कि भगवत प्राप्ति के लिए, यू कैन नॉट कम आउट सक्सेसफुल, क्यों ये मैटर है। अप्राकृत जगत का विषय, प्राकृत जगत का कुछ विषय, मेटेरियल पावर, मनी पावर, एजुकेशन पावर, मैन पावर, सब कुछ, आपका जितना मनी पावर है, मैन पावर है, एजुकेशन पावर है, जितना है सब इकट्ठा करके, दुनिया का शक्ति इकट्ठा कर दो, फिर भी भगवत प्राप्ति संभव नहीं है। भगवत तत्व क्या है, भगवत प्राप्ति के किस रास्ते पे कैसे जाना है, कौन आपको धोखा दे रहा है, कौन सच्चा बोल रहा है, कैसे पता चलेगा। यू आर गेटिंग सम सॉर्ट ऑफ मिक्स्ड फीलिंग, ऑल ऑफ यू फुलिश पर्सनैलिटीज गेटिंग सम मिक्स्ड फीलिंग, बट एक्यूरेट फीलिंग नॉट पॉसिबल। क्यों ये सब बात उठाया, बोले प्रहलाद महाराज जी का जो श्लोक देके शुरू किया, इसी का ही थोड़ा व्याख्या हो रहा है। पहले दिन जो व्याख्या किया था, उस दिन ही प्रहलाद महाराज जी का जो टॉपिक्स था, अर्थात प्रहलाद महाराज जी अप्राकृत जगत का शब्द ब्रह्मो का सहारा लेना, अर्थात वास्तव संत महात्मा का मुखारविंद से हरिकथा सुन के जगत का बंधन काट करके भगवत चरण में पहुंचने का ही रास्ता मार्ग बताया। इसीलिए बताना, प्रहलाद महाराज का कोई बद्धजीव नहीं था, फिर भी दुखी होके हम लोगों को शिक्षा देने के लिए प्रहलाद महाराज ये बताया। क्या बताया, हे ठाकुर जी, मेरा ये बद्ध मन आपका अप्राकृत हरिकथा कीर्तन में मन नहीं लगता, और आपका पास जाने का तो दूसरा कोई रास्ता है ही नहीं, एक कथा है, एक तो कथा ही है ना, ठाकुर जी का पास पहुंचने का और कोई रास्ता नहीं, एक अप्राकृत जगत का जो वाणी है इसका सहारा लेकर जाओ, दूसरा कोई रास्ता है नहीं। अब प्रहलाद महाराज इस बात का परेशानी बता रहे, मैं क्या करूं, पहला दिन तो ये बता ना, इसका ही खुल्ला खुल्ला व्याख्या चल रहा है, सातों दिन तक चले, छः दिन पाँच दिन, देखोगे कितना एक्यूरेट साइंटिफिक व्याख्या, कितना सच्चा। प्रहलाद महाराज जी ने बताए, हे भगवान, नहीं तो आत्मनो में तब कथा सु वैकुंठनाथ संप्रियते दुरित दुष्टम साधु तीव्रम कामातूरम हर्ष शोक भयेशनार्थम। बोला ना, हमारे ये मन बड़ा दुरित दुष्टम असाधु तीव्रम कामातूरम हर्ष शोक वयेशनार्थम तस्मिन कथम तब गतिम विमिश्रामि दीनः। हम दीन है, आपके पास पहुँचे कैसे, कि हमारा मन बहुत दुष्ट है, बदमाश है, किसी भी हालत से काम क्रोध लोभ मोह मदो मास्टर जो भरपूर है, हर वक्त पॉलिटिक्स चल रहा है, नो सिंप्लिसिटी, नो स्ट्रेट फॉरवर्ड फीलिंग देयर, अंतरे बाहिरे सम व्यवहार अवानी मानद हबो, एक बात में सच्चा, व्हाट यू स्पीक दैट इज देयर इनसाइड योर हार्ट, बाहर में जो बताओगे अंतर में वही रहेगा, डुप्लीसिटी नहीं है, डुप्लीसिटी रहे तो साधु नहीं है, नहीं है, नहीं है, चाहे मेरे को मारे गोली मारे, मैं एक ही बात बोलूं, इतना आक्रमण किया, मैं एक ही बात बताऊं, शास्त्र में ही बताया, आप भी बता रहा हूं, कुछ भी करो मेरे उसमें कुछ कर नहीं पाओगे, रोक नहीं पाओगे। प्रहलाद महाराज दुखी होकर बोल रहा है, क्योंकि हम लोग ठाकुर जी का पास जाने के लिए तैयार नहीं है, बहुत सारे बात चर्चा करने का टाइम नहीं है, आपने टाइम नहीं दिया, और दो रोटी खाए तो मेरा ये नियम है जिंदगी का, किसी के पास दो रोटी खाए कुछ दिए बिना खाता नहीं हूँ, अब दे नहीं पाता तो खाता नहीं, मेरा ये नियम है, मजबूरी। प्रहलाद महाराज जितना सारे असुर बालक है, दोस्त हैं, अपना विद्यालय में पाठशाला में इतना बच्चा बच्चा सब है, सब दोस्त, दोस्तों का सामने बोल दिया, दोस्तों का सामने बैठ के बोल रहा है, देखो आप जो विषय भोग करने का इच्छा प्रकाश कर रहे हो ये बेकार है, ये बेकार है, कुछ नहीं है,
ये आपको पूरा बंधन में डालेगा, आपका कोई छुटकारा है नहीं। आप जो मेटेरियल एंजॉयमेंट के लिए बिजी व्यस्त हो गए हो, लेकिन ये मेटेरियल एंजॉयमेंट हर हालत में आपको फांसी का फंदा रूप बनकर आपका जिंदगी में आएगा। भगवान गीता में भी सुंदर बताएं, ये मेटेरियल एंजॉयमेंट जो लोग चाहता है ये लोगों का लिए ये फांसी का फंदा बन जाएगा। तो मैं कहाँ जाऊँ, एंजॉयमेंट करूँ ना तो कहाँ जाऊँ। हाँ, इसी का नाम भजन है, इसी का नाम टेक्निक है। हम सभी में रहे, कुछ में रहे, बच के रहना भाई, बच के रहना, सभी में रहे लेकिन कुछ में नहीं, कुछ स्पर्श नहीं कर सके। एक संतों का अनुभव है महाराज, भागवत में बहुत सारे टॉपिक्स है। एक महीना 5 दिन तक कंटिन्यूअसली 4 घंटा 5 घंटा बताने के बाद भी आई कैन नॉट गेट सेटिस्फैक्शन, हम दुखी हो के बोलना पड़ता है, कुछ बोल नहीं पाया। कंटिन्यूअसली 1 महीना 5 दिन कंटिन्यूअसली 5 घंटा तक बोलने का, कोई म्यूजिक नहीं है, कोई गाना नहीं है, एंजॉयमेंट, ये बोलने के बाद मैं दुखी हो जाता, कुछ बोल नहीं पाता। कितने इतना गहरा चीज है, कुछ बोल नहीं पाए। और मेटेरियल एंजॉयमेंट के लिए जो अंदर में जो खिंचावट है, ये स्वाभाविक, ये स्वाभाविक है, क्योंकि अनंत काल से विषय के स्वात मेरा संग हो रहा है, छुटकारा नहीं मिला, इसे स्वाभाविक रूप से एक अट्रैक्शन रहता है। लेकिन ये अट्रैक्शन पहले हम बोल दिया जे मेटेरियल वर्ल्ड में जो कुछ है अप्राकृत जगत का एक परवर्ड है, विकृत प्रतिफलन है ना। वेदांतों में सुंदर बताया, आप एक ग्लास का सामने, शीशे का सामने खड़ा हो जाओ, आयना का सामने खड़ा होकर अपना ड्रेस कर लो, बाल को सीधा कर लो, लेकिन पीछे से एक तत्व के निवला रहे, मूर्ख क्या देख रहा है, वो क्या देख रहा है, अपना शकल देख रहा है, सकल देख रहा है, वहां जो विपर्य है विकृत हो गया, देख कहां विकृत है, ठीक ही तो है, कितना सुंदर बा, अरे मूर्ख देख, तेरा डायना हाथ बायां हाथ बन गया, तेरा डायना आंखो बायां हाथ कहां ठीक दिख रहा है, देख ठीक से, विकृत हो गया। वेदांत में सुंदर व्याख्या, सुनने वाला नहीं है बेटा, सामने 1000 आदमी बैठता है, कभी कभी 2 आदमी, कोई फर्क नहीं पड़ता, सुनने वाला नहीं है। मेरा अगर दुख है इस जिंदगी में एक बात का, किसी चीज का प्राप्ति का कोई इच्छा भी नहीं है, दुख भी नहीं, एक बात का, कोई ऐसा आदमी नहीं मिला जिसका सामने प्राण खोलकर ये सब बात बताए। फॉरेनर लोग सुनता है लेकिन वो भी कहां तक जाए बेचारा, विकृत हो गया है। और एक जलाशय पानी का तालाब का सामने खड़ा हो जाओ, एक पानी का तालाब का सामने, एकदम सामने लेक का सामने खड़ा हो जाओ, खड़ा होके देखोगे महाराज अपना जो रिफ्लेक्शन पानी में गिरा है, इसमें एक अद्भुत चीज हुआ है। क्या बोले महाराज, देख रहा हूं मेरा जो माथा है सामने है, लेकिन पानी में देखा माथा सबसे दूरी है ना। अब जब पानी का सामने, तालाब का सामने खड़ा हो जाओ तो देखो कि पानी में जो रिफ्लेक्शन गिरा है उसमें आपका माथा सबसे नीचे है, जबकि माथा सबसे सामने है, अरे महाराज, और पैर सबसे नीचे, पैर एकदम पानी का घुटना घुटना लगा हुआ है, ये बड़ा आश्चर्य की चीज है। हाँ, ये उदाहरण आप अगर अनुभव करें तो व्हाट इज ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड, व्हाट इज मेटेरियल वर्ल्ड, दैट यू कैन रियलाइज मे बी 50%, नॉट 100%। जब गुरु वैष्णव का भरपूर कृपा हो जाए, भरपूर कृपा, धोखा देने वाला बाजार में भरपूर है। इन द नेम ऑफ हरिकथा एंड हरि कीर्तन, इन द नेम ऑफ हरिकथा एंड हरि कीर्तन, दोज हु आर मिसगाइडिंग यू ऑल,
We common people so foolish, we want to be misguided by them, cheated by them, that's why we are cheated. Prabhupada bol rahe hari katha hari kirtan ka naam pe jo sab vyakti aap logo ko dhoka dene ka koshish kar rahe hai aap dhoka bhi kha jate ho kis liye aapka dhoka milne ka ek swabhavik vritti hai. If you are not cheated, you cannot become satisfied. Dhoka mile to ha aap theek ho, dhoka na de to acha nahi lagta ki dhoka khate khate aisa hi abbas ban gaya. Prabhupada ji ne bataya, mera baat nahi. As if this has become a divine dispensation of this Kali Yuga. Ek Kali Yuga ek swabhavik ekta dharma ho gaya ki koi agar mere ko cheat kare to acha lagta hai. कोई चीट ना करे, वास्तव कथा बोले तो मारे, जो तुलसीदास जी ने बताए, सच्चा करे तो करे मरे लाठा, झूठा जगत भुलाए, गोरस गली गली फिरे, असुरा बैठल बिकाए. किसी लेन के अंदर में देसी दारू लेके बैठ जाओ, बिक्री हो जाएगा, है या ना, वो सब खबर हो जाएगा उधर दारू है. ऐसा तुलसीदास जी बोल के गया, झूठा होने का नहीं है. तो ये जो पानी का है उदाहरण दिया, किसने दिया? असली विषय को व्याख्या करने के पहले आई मस्ट मेक अ प्रॉपर बैकग्राउंड सो दैट यू कैन हैव अ कंक्रीट आइडिया. हम अगर बोलते चले तो फॉल्स आइडिया हुआ, बेकार. लेकिन ये बैकग्राउंड बोले तो आपका दिमाग में आएगा, हाँ ठीक. मेरा कहने का मतलब है, ये जो मटेरियल वर्ल्ड है जिसमें आप एंजॉयमेंट ले रहे हो और अप्राकृत जगत है, ये अप्राकृत जगत का विकृत प्रतिफलन ही है पानी के अंदर में. और इस जगत में जो चीज सबसे बड़ा इज्जत देने वाला, आनंद देने वाला, उस जगत में सबसे दुखी संत लोग बन जाए, बना समझा नहीं. मेरा कहने का मतलब है, जो ये इस मेटेरियल जगत में जो चीज सबसे घटिया है, सबसे खराब है, अपराकृत जगत में सबसे अच्छा है. और अपराकृत जगत में जो जिसको खूब बुरा माना जाए, ये जगत में सबसे अच्छा है. वो कैसा? उदाहरण देके समझाओ, उदाहरण देके समझाओ. तभी ना बोला परवर्टेड रिफ्लेक्शन क्यों बोला? इस जगत में जो सबसे अच्छा है वो जगत में सबसे बुरा है, वो जगत में सबसे अच्छा है, ये जगत में सबसे बुरा है. ये उदाहरण के द्वारा समझे कैसे? जैसे हम छोभी का उदाहरण दिया, माथा सबसे सामने है, सबसे दूरी है, और पैर सबसे नीचे है और सबसे अच्छा है. उल्टा इस जगत में कोई स्त्री और पुरुषों में कोई कुछ प्रेम हो गया और फालतू कुछ चीज हो गया, कोर्ट में केस हो जाएगा ना, होना ही है. विशेष करके उसका ऊपर कोई आइन कानून नहीं है, कुछ फालतू काम हो गया तो इसमें हर आदमी थुक्कार देगा, तुमने ये काम किया. लेकिन अपराकृत जगत में जो एकमात्र द ओनली हीरो श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण और दूसरा कोई हीरो नहीं है. ये जगत में काउंटलेस हीरो है, काउंटलेस हीरोइन है, लेकिन वो जगत में एक हीरो है. अपराकृत जगत में कोई दूसरा हीरो नहीं है, तो कौन किसका दोष पकड़ेगा? जितना सारे आत्मा है सब सब भगवान का दासी. जीव जो है गोरियामठ का एक बड़े बड़े आदमी वो सब बैठे ये सब विचार समझ सके. जीवों को बोला जाता है ततस्था शक्ति. ततस्था शक्ति जानते हो? ये जीव जो है भगवान का अनंत शक्ति है. उसमें थ्री कैटेगरी बताया गया, एक है चित शक्ति, जीव शक्ति और माया शक्ति. समझा नहीं? क्या बोला? मुखस्त करो. चित शक्ति, जीव शक्ति और माया शक्ति, तीन कैटेगरी के लिए हमने भाग किया. इसमें अनंत विभाग है. चित शक्ति बोल के जो अभी बोला, अप्राकृत जगत जो गोलोक वृंदावन वैकुंठ, वो चित जगत है. और ये जगत है मेटेरियल जगत. ये जगत में जो कुछ भी प्रकाशित हुआ, पेड़ पौधा जो कुछ भी प्रकाशित हुआ, जो कुछ भी नेचर,
ये सब माया शक्ति का विकार है, माया शक्ति का प्रकाश। और दिस मेटेरियल वर्ल्ड बिकम मीनिंगफुल, मेरा बात समझा नहीं, जन्म जन्म तक पक्का संतों का बात सुनोगे तो समझ में आएगा। हम बार में बोला, ये जीव शक्ति अगर ना रहे तो मेटेरियल वर्ल्ड जो है मीनिंगलेस, मेरा बात समझा नहीं। उपनिषद में जो बताया, आत्मा व अरे द्रष्टव्य स्वतव्य निधिध्यासितव्य, महाराज आत्मा है तो इसको वाइफ मानते हो, आत्मा है तो इसको बच्चा मानते हो, आत्मा नहीं है तो कौन किसका बच्चा, मेरा बात समझा नहीं। मैं एक मिसाल देना चाहता हूं, उदाहरण, आपको करोड़ों करोड़ों रुपया का जायदाद हम देंगे, लेकिन आपको लेके मैं एक ऐसा एक जगह छोड़ के आऊं जहां कोई प्राणी नहीं है, मेरा बात समझने का को ट्राई टू फील व्हाट आई मीन टू से। नेपोलियन बोनापार्टे को अंतिम समय में ऐसा एक जगह अंतरिप में निर्वासित कर दिया, कोई नहीं, मेरा बात समझा, करोड़ों करोड़ रुपया का जायदाद हम देंगे, प्रोवाइडेड यू आर रेडी टू गो टू सच ए प्लेस वेयर नो मैन इज देयर, कोई प्राणी नहीं है, सिर्फ इतना सोना इतना चांदी हीरा जवाहरात सब आपको दे देंगे, कैन यू स्टे देयर, व्हाई? कभी जिंदगी में प्रश्न नहीं किया, क्यों? हम एक उदाहरण देंगे, अरब का एक घटना है, अली बाबा 40 चोर, सुना है बचपन में हम लोग भी, बोले महाराज ये क्या किया, ये जो भैया का संपत्ति इतना मिला वो कहां से मिला, वो उसको खबर मिल गया, वहां जाके डाकू का जो पहाड़ का चट्टी उसमें दरवाजा बंद है, एक मंत्र है, उसको खोल के और धन दौलत लेके आया, ये उसको जानकारी है। और वो बेचारा उधर गया, वो बोला हम भी ले आएंगे इतना खजाना है, वो गया और मंत्र तो मुगस्त है, चिचिंग फाक बोल दिया, सब घर भर खोल गया, आज जाके क्या आनंद है, हीरा चांदी लेके ऐसा छिटका रहा है, आनंद है, लूट लिया हमने जगत का आनंद, ठीक है ले ले। फिर इसका बाद बोड़ा, जितना बोड़ा लेके गया भर लिया, भरने का बाद पैकिंग किया, पैकिंग करने के बाद अब बाहर जाने का इच्छा है, अब बाहर जाना है जल्दी, बाहर जो जाऊं और जो, क्योंकि वो तो खोल गया हाँ, अब बाहर निकल कर निकलने का मंत्र भूल गया, अब महाराज बाहर कैसे निकालूं, ये कैसा मंत्र था, अरे वो तो भूल गया, अब कैसे बाहर जाए, बस बाहर जाना संभव, क्योंकि मंत्र भूल गया, अंदर आने का मंत्र, जैसे महाभारत में देखोगे ये जो बूहो रचना किया पितामह भीष्म, उसका अंदर में किए ये जो है हमारा अर्जुन का जो लड़का है अभिमन्यु, वो प्रवेश कर गया, क्योंकि मातृगर्भ में रहते हुए मंत्रों याद कर लिया, लेकिन बाहर आने का मंत्रों नहीं पता, इसलिए ये बेचारा को सारे मिलकर अन्याय रूप से मारा, अभिमन्यु को मारने का किसी का हिम्मत नहीं था, पितामह भी विश्व भी मार नहीं सकता, लेकिन अन्याय करके उसको मारा, वो अंदर चला गया, बाहर आने का मंत्र नहीं जानता, इसलिए उसको मारा। ये एग्जैक्ट सेम, वो अंदर से बाहर आने का और मा, अब तो सब तो खजाना ले लिया, फिर जब बाहर आने का कोई रास्ता नहीं है तो रो रहा है, अल्लाह ताला हमको कुछ नहीं चाहिए, हमको छोड़ दे, काहे को इतना संपत्ति ले ले, ले जा, अरे महाराज हमको नहीं चाहिए, हमको छोड़ दो, अब बाहर आने का कोई रास्ता नहीं, डाकू लोग सब आया, आके खोला गुफा का द्वार, उन्मोचन किया, देखो अंदर में एक तो बदमाश है, एकदम चाकू को उठाया, तलवा काट के गर्दन फेंक दी, मेरा बात समझा? क्यों ये उदाहरण दिया अरब का, बहुत इजी टू रियलाइज, हम हजारों शास्त्रों का प्रमाण बोलेंगे, इससे ये उदाहरण सबसे अच्छा,
उसका तो धन संपत्ति मिल गया था, वो खुशी नहीं क्यों हुआ? बोले अब क्या करे, संपत्ति लेके बाहर जाए तो आत्मा बचे तो तब ना। अर्जुन तो यही बताया था ना, जे शाम अर्थे कांखेणा, जिसका लिए ये राजधानी दरबार ये धन संपत्ति जरूरी है, इंपॉर्टेंट है, वो लोग को हम युद्धों में मार डाले तो हमारा खजाना किस काम का है? यही तो प्रश्न किया था ना अर्जुन। बड़ा इंपॉर्टेंट गीता का व्याख्या सुनो, दो साल तक एक एक अध्याय का है, हरिद्वार में तीन तीन अध्याय हो सका, बहुत कष्ट से, वो भी जल्दीबाजी से, पागल बन जाओगे। मिनिमम गीता का जो टीचिंग्स है ये लेने का भी हिम्मत नहीं है किसी का, मिनिमम गीता का जो टीचिंग्स है, रहस्य है, ये लेने का भी कोई आदमी नहीं है। और सिद्ध महात्मा बन के बैठे हैं, राधा रानी का दर्शन हो गया, अरे राधा रानी का जिसका दर्शन हुआ उसका शकल बदल जाएगा, मूर्ख है सब, जानता नहीं। जिसका राधा रानी का दर्शन हुआ उसका पूरा चीज बदल जाएगा, उसका आंखों का चावनी कोई कुछ दिखाई नहीं पड़ेगा। भक्ति विनोद ठाकुर राधा रानी को देखा, प्रभुपाद को बोला, कभी कभी बोला, कितना बार गौरांग महापू आया, किसी को जानकारी नहीं है, लेकिन आदमी समझता नहीं। मैं ये नहीं बोलता तो कुछ भजन नहीं किया, ये नहीं है, लेकिन ये जो चल रहा है हवा पे चल रहा है कथा, जिसको राधा रानी गोविंद का दर्शन हो गया, एक उदाहरण हम वृंदावन से उदाहरण दे आप पागल बन जाओगे, एक उदाहरण, जब भी ये बोलने का दरकार नहीं फिर भी बोल दे, प्रसंग आया तो बोल दे। निम्बार्क समुदाय का एक सिद्ध महात्मा था, ध्यान से सुन लो तो आपको धोखेबाजी में नहीं पड़ना है कभी। यू कैन वेस्ट ऑल योर मनी एंड लाइफ बट यू कैन नॉट कम आउट सक्सेसफुल। निम्बार्क समुदाय का, हम गोरकिशोर बाबा जी का बात फूले, आपका संप्रदाय का तो बोलोगे ही, इसलिए हम अपना संप्रदाय के छोड़ दिया, बहुत सारे घटना है गोरकिशोर बाबा का हम बोलेंगे, ठीक है दूसरा संप्रदाय का बात बताए तो कम से कम वो सोचिए मार्ट मारा न्यूट्रल है। निम्बार्क संप्रदाय का बात बताए, चतुर्थ संप्रदाय में है ना, अथेंटिक संप्रदाय, अथेंटिक संप्रदाय। निम्बार्क संप्रदाय का एक बाबा था, सिद्ध महात्मा था, उसका नाम है नागा बाबा। वो नागा ना है, नागालैंड से नहीं है, नाम ही नागा, नागा बोल के एक जाति है, लेकिन इसको नागा बाबा बोल के प्रसिद्धि है। नागा बाबा का घर में भी हम गया, आज का बात नहीं, 250-300 साल पहले का बात है। नागा बाबा का जो मुकाल हम 84 को लगाते रहते हैं, जंगल में घूमते रहते हैं जंगली मानुष, हम बाबा का नागा बाबा का घर में भी याद है। नागा बाबा बचपन से ब्रज का ही है, बाबा ब्रज का ही है, बचपन से घर छोड़ दिया और एकदम नैष्ठिक ब्रह्मचारी और पागल का मैं भजन करते, इतना भजन का पावर है कि महाराज क्या बताऊं। वृंदावन में सुबह में 4:30 मंगला दर्शन किया गोविंद जी का, चल दिए गोवर्धन, नंगा पैर और एक कोपिन है, कुछ नहीं, गोवर्धन परिक्रमा लगाया चला गया नंदगांव, बरसाना, बरसाना नंदगांव, नागा सा दूसरा सा परिक्रमा कर, हवा का मैं भी चलता है, जैसे हवा चलता है हवा का माफी। ये नागा बाबा सिद्ध महात्मा था, सिद्ध मतलब प्रकृति का प्रभाव इसके ऊपर पड़ने वाला है, जिसका जिस महात्मा का ऊपर कामिनी कांचन जगत का धन दौलत का प्रभाव पड़े वो साधु नहीं बना। साधु तो वो है जिसके ऊपर जगत का कोई चीज का असर नहीं पड़े, ये तो कम से कम मिनिमम क्वालिफिकेशन, दैट यू मस्ट गो आउट ऑफ द इन्फ्लुएंस ऑफ दिस मेटेरियल अट्रैक्शन, इस मिनिमम क्वालिफिकेशन दैट ए साधु शुड हैव। हम कोई बड़ा बात नहीं बोल रहे हैं, एक साधु का पहला पहचान है ये, दूसरा तो बहुत सारे पहचान है, बहुत गंभीर बात है, पहला पहचान प्रिलिमिनरी पहचान ये, वो महात्मा चलते रहा। एक बार मैं तो 84 को चलते रहता हूँ और गांव गांव में कम्बन से और अंदर होके मैं बरसाना पहुँचता हूँ, ये रास्ता है जंगल से, वह एक सुंदर जगह है, उसको क्या बोला
एक सुंदर जगह है, वहाँ तालाब है और बहुत सुंदर कदम कदम खंडी बोलता है उसको, विख्यात कदम खंडी। वृंदावन में बहुत सारे कदम खंडी है लेकिन वो स्पेशल वही एक नंबर कदम खंडी से बाबा जब जा रहा था, उसका जटा था इतना लंबा, और जटा में जटा क्या है, एक कांटे कांटे पे उलझ गया, कांटे पे उलझ गया जटा, और जटा बिखर गया, और जटा और कांटा लग गया, बाबा जा नहीं सकते। बाबा बोला ठीक है खड़ा हो जाऊं, ये भी कृष्ण की इच्छा है, अभी तो आज तक हुआ नहीं, आज हुआ ठीक है खड़ा हो गया। सुबह में जब आदमी चला चल जंगल में ग्वाड़िया सब, बाबा क्या है इधर खड़ा हो, ओ फंस गया, ओ ले मैं खुल दूं, नहीं नहीं खुलना, अरे उलझ गया तो खुल दे, नहीं वो तो कौन खुलेगा, बोले जिन्होंने उलझाया है कृष्ण वो आया तो खुलेगा, उन्होंने लगाया वो आएगा तो खुलेगा, तो तू खुला नहीं। दो दिन हो गया, तीन दिन हो गया, वो खड़ा ही है, ना खाना पीना ना पेशाब कुछ नहीं, वो जटा उलझ गया, वो फेमस कहानी है वृंदावन, उलझ गया वो खड़ा है एकदम जप रहा है। अंतिम में कृष्ण को रहा नहीं गया, कृष्ण आ गया ग्वारी का रूप में, आके बोले ले खोल दे बाबा तेरा है, नहीं खोलना। कृष्ण आए, उन्होंने उलझाया, उन्होंने खुलेगा। अंतिम में कृष्ण परिचय दिया, मैं ही कृष्ण हूं, स्वरूप देखा दे, थोड़ा देखा दे, तू कृष्ण है मानता नहीं, मैं तू छल्ली है बड़ा, अगर राधा रानी को सामने बुलाए राधा रानी प्रमाण दे तो हम मानेंगे, कितना चालू है देखो। गोविंद क्या कहे, राधा रानी को शरण किया, राधा रानी पहुंच गए, जुगल सरकार का दर्शन किया, कांटा का उन्मोचन किया, कितना चालू है, कृष्ण को भी बोका बना दिया, जुगल सरकार का दर्शन हो गया। और वो बाबा का दर्शन जिन्होंने किया वो पागल हो गया, शून्य दृष्टि है जगत में कुछ दृष्टि। आप चैतन्य महाप्रभु का उदाहरण दो, वो साक्षात भगवान है, चैतन्य महाप्रभु साक्षात भगवान है, फिर भी हम अगर चैतन्य महाप्रभु को उदाहरण दे, चैतन्य महाप्रभु 24 साल सन्यास लेके 12 साल तो इधर उधर, और 12 साल अंतिम 12 साल गंभीरा मंदिर में रहा पुरुषोत्तम धाम, उनमें अंतिम समय में जो भाव है उसको अगर किसी संत महात्मा का मुख से सुनने का अवसर मिला तो नोबडी कैन मेक फूल ऑफ यू, वो साक्षात भगवान है, पागल हो गया। कभी दरगाह कभी पत्थर कसा टकरा है, कभी भाग रहा है, कभी मूर्छित जा रहा है, पागल हो। भगवत दर्शन नॉट ए मैटर ऑफ जोक, साक्षात सर्वम भट्टाचार्य जो हु इज द टॉप मोस्ट पंडित इन द वर्ल्ड, सर्वम भट्टाचार्य जिन्होंने इतना बहस किया महाप्रभु का साथ, अंतिम में महाप्रभु मेरा नीलाचल में वेदांत तो व्याख्या हिंदी में निकला, बांग्ला में 8 साल हो गया, हरिद्वार में भेजा, इधर तो नहीं आता है, चाहता नहीं कोई, वो पढ़ोगे तो देखोगे महाप्रभु का साथ सर्वम भट्टाचार्य कितना तर्क हुआ था, महाप्रभु खंडन कर रहा है मायावाद को। अंतिम में जब महाप्रभु का पूर्ण कृपा मिल गया सर्वम भट्टाचार्य जो महाप्रभु का स्वरूप दर्शन किया सरोज मूर्ति, और तुरंत मूर्छित होके गिर गया, मूर्छित होके एकदम फेंट होके गिर गया। बहुत समय बाद महाप्रभु उसका शरीर में हाथ देकर क्या हुआ सर्वम उठो, जब महाप्रभु स्पर्श किया तो उठा अचेतन होके, पागल बन गया। भगवत दर्शन इतना ऊंचा चीज है, उसका बाद जगत का कुछ अनुभव नहीं रहता, जगत का कोई अनुभव नहीं, पूरा शून्य जो भी है छोड़ो। इसका बारे में बहुत सारे प्रमाण हैं हम देंगे, गीता से भागवत से उपनिषद से, जो कहने का पीछे लगा था मैं उस विषय में आ रहा हूँ। उपनिषद में बोला आत्मा व अरे द्रष्टव्य श्रोतव्य निधिध्यासितव्य, अरे महाराज आत्मा है
दैट इज वाई यू फाइंड दिस मटेरियल वर्ल्ड मीनिंगफुल. आत्मा है तो आपका कारोबार, आपका घरवारे, सब कुछ मीनिंगफुल है. अगर आत्मा नहीं है तो किस बात का. आत्मा है, आत्मा का खातिर, आत्मा का खातिर सब अच्छा लग रहा है. तो ये मटेरियल वर्ल्ड में जो आत्मा है, आत्मा डिफरेंट डिफरेंट रूप पकड़कर है अपना कर्मफल के अनुसार. व्याख्या करने का पहले फिर प्रहलाद महाराज का श्लोक में पहुंच जाऊं, इसका ही व्याख्या चल रहा है. हर जीव अपना कर्मफल के अनुसार चल रहा है. ब्रह्मा से लेकर चेटी तक किसी का रेहा नहीं है. अवश्यमेव भक्तव्यम कृतम कृतकर्मम शुभाशुभम अवश्यमेव भक्तव्य. हर आदमी का, हर जीवात्मा का अपना अपना क्रिया कर्म का फल भोगना ही पड़ेगा. इट्स ए मस्ट. तुम क्रिया कर्म करो, तुम्हारा बाबा भोगेगा ही, वो नहीं सकेगा. तुम्हारा क्रिया कर्म तुमको ही भोगना पड़ेगा. अवश्यमेव भक्तव्यम कृतकर्मम शुभाशुभम. शुभ एवं अशुभ, शुभ करो तो स्वर्ग में जाओगे फिर आओगे, अशुभ कर्म करो तो फिर नरक में जाओगे फिर ऊपर उठोगे. ऐसा गीता में बताया जे ब्रह्मा से लेकर चेटी तक साइक्लिक ऑर्डर चल रहा है. आप ब्रह्म भुवना लोका पुनरावर्तिना अर्जुना, ये चलते रहता है. ब्रह्मा से लेकर चेटी तक सब अपना ऊपर जा रहा है, नीचे रहा है. जो चैतन्य चरित में सुंदर बताया ना, कभु राजा कभु पूजा कभु दुखी लिखा है ना चैतन्य चरित में. ब्रह्मांड भ्रमित कोनो भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए भाग्य भक्ति लता बीच. गुरु कृष्ण प्रसाद मतलब गुरु कृष्ण कृपा, कृपा का द्वारा आता है. आत्मा अगर नहीं है, तमाम जगत से आत्मा एब्सेंट हो गया तो जगत मीनिंगलेस, जगत का कोई वैल्यू नहीं रहेगा. रहेगा वृक्ष का अंदर में भी आत्मा है, वृक्ष का अंदर में सब आत्मा चला गया. पहले चित शक्ति, जीव शक्ति और माया शक्ति. चित शक्ति मतलब द ट्रांसल अप्राकृत जगत, चिन्मय. चिन्मय जगत मतलब समझा नहीं, समझा नहीं ना. आपका अंदर में जो आत्मा है जिसका परिमाप नहीं किया जाएगा, इतना छोटी सी आत्मा है ना. उपनिषद में बताया, गीता में बताया, बालग्र भागस्य शतभागस्य शतधा कल्पितस्य च. हेयर टिप्स, चूल का एकदम थोड़ा सा ले लो, उसके शतभाग करो, सौ भाग करके एक एक भाग को फिर सौ भाग करो कि धूलि कणा के भी बराबर नहीं होगा. सूर्य का जो रश्मि है जो घर में आ रही है रश्मि, ये जो विंडो का कोई गैपिंग है इससे आ रहे, उसमें देखो कितना डस्ट पार्टिकल देखोगे ना, कितना ए बीम ऑफ लाइट कमिंग साइड योर रूम, यू कैन वॉच काउंटलेस सस्पेंशन इज देयर, काउंटलेस सस्पेंशन आर देयर. ये डस्ट पार्टिकल है ना, ऐसा ही है. अनंत जीव राशि है, अनंत जीव राशि, अनंत ब्रह्मांड में कोई परिमाप नहीं, काउंट नहीं कर सके. भगवान ने बताया देखो, चित शक्ति, जीव शक्ति, माया शक्ति. हमने जो उदाहरण दिया आत्मा का साइज, उसका बताया, कोई परिमाप नहीं आएगा, किसी भी हालत से कैलकुलेशन नहीं आएगा क्या साइज है. और वेदांतों में बताया, मैं बहुत बार कह चुका हूं जे आत्मा कैसा है, न गुणात अलग बत. हम ये लाइट का सामने दृष्टि करें तो बिम ऑफ लाइट कमिंग, एक लाइट का ब्रांच ऑफ लाइट कमिंग ना, दूर से देखोगे एक लाइट, एक रे आ रहा है, एक एक बिम जो है कि लाइट पार्टिकल्स, लाइट पार्टिकल्स का साथ तुलना किया गया वेदांतों में. वेदांत बोला आत्मा कैसा है, बोला गुणात अलग बत.
लाइट का साथ तुलना किया, लाइट नहीं है, इट इज नॉट लाइट, जस्ट लाइक लाइट। भागवत में बताया जब शिशुपाल को चक्र दे के छेदन किया, शिशुपाल का अंदर से आत्मा निकल आई प्रदीप का मापिक, जस्ट लाइक ए फ्लेम एंड कमिंग ग्रेजुअली एंड भगवान श्री कृष्ण के चरण कमल के पास आया, उसमें समा गया, लिखा है ना, है ना, इट जस्ट लाइक लाइट नॉट लाइट, इट लाइक लाइट नॉट लाइट, ए तेजियान पदार्थ है। बहुत सारे गहरा में जाए तो बहुत सारी चीज आएगा, हम ये सब समझने का आपका हिम्मत भी नहीं है, तो जाके मैं क्या करूं। मेरा कहने का मतलब है, क्यों ये उदाहरण दिया, आपका अंदर में जो आत्मा पार्टिकल चेतन वस्तु रहने का कारण इतना दौर झाप कर रहे हो, बॉडी के एक्टिविटीज है, दौड़ रहे हो, पॉलिटिक्स कर रहे हो, वो आत्मा है तभी। मेरा बात समझा नहीं, वो उतना छोटा आत्मा आपका अंदर में है तभी होल बॉडी आपका चल रहा है, पूरा दिमाग लगा रहा है, सब कुछ है ना। वो आत्मा नहीं है तो बिल्कुल नहीं। मेरा कहने का मतलब है वो जो छोटा सा आत्मा है जो टाइगर का अंदर रह के इतना पावर देता है, लायन का अंदर रह के लायन बन जाता है, हाथी का अंदर रह के इतना हाथी बन जाता है, रैनोसिरस का अंदर में रह के वो आत्मा इतना ताकतदार बन जाता है ना। वो आत्मा इस चेटी का अंदर में है, वो आत्मा इस वृक्ष का अंदर में है, वो आत्मा है। अब वो जो आत्मा का क्वालिटी है गुणात अलग बहुत, वो आत्मा जिस क्वालिटी है पूरा तमाम चेतन जगत वह क्वालिटी है। मेरा बात समझ में नहीं आया, मैंने इतना समय क्यों नष्ट किया कि व्याख्या किया, किस लिए किया कि समझ में नहीं आएगा। जितना भी बताएं, आपका वो जो उतना छोटा आत्मा देह शरीर से निकल जाए, सारे चालाकी खत्म हो जाएगा, सारे बदमाशी खत्म। वो जो आत्मा का जो क्वालिटी है और चेतन जगत वैकुंठ जगत में सारे धूलिकण से लेकर जो कुछ भी है सब आत्मा है, वो चेतन वस्तु से भरपूर। मेरा बात तो समझ, वैकुंठ जगत में ऐसा कोई वस्तु ही नहीं है जो चेतन नहीं है, वैकुंठ जगत में ऐसा कोई वस्तु ही है नहीं जो चेतन भाव वर्जित है। मेरा बात समझे, वैकुंठ जगत का धूलिकण भी, वैकुंठ जगत का एक धूलिकण हमारा ये मेटेरियल जगत का इन्फिनिटी वर्ल्ड, मेटेरियल वर्ल्ड इससे भी कीमती है। मेरा बात समझा नहीं। ये मेटेरियल जगत में जितना सारे मेटेरियल वर्ल्ड, इन्फिनिटी मेटेरियल वर्ल्ड है, इससे चेतन जगत का एक धूलिकण का मूल्य वैसी है, कीमत ज्यादा है। बोल क्यों, वाई नॉट, मैथमेटिक्स किया तो जानते नहीं हो, मैथमेटिक्स अगर किया तो दिमाग लगाओ। हमने बहुत बार ये व्याख्या किया, जीरो को मिडिल में रखकर दाहिना तरफ जाओ तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 करके बढ़ते चलेगा। द मोर यू गो द मोर यू कैन गेट द वैल्यूएशन ऑफ द इंटीजर में नंबर। एंड लेफ्ट वाइज इफ यू गो, बाया तरफ जाओ उल्टा होगा, -1, -2, -3, -5। व्हाट आई मीन टू से, -1 इज मच मोर ग्रेटर देन -2000, राइट? कॉमन मैथमेटिक्स, वेरी सिंपल मैथमेटिक्स है ना। -001 इज मच मोर ग्रेटर देन -1 lakh, राइट? तो मेटेरियल जगत जो है सर नेगेटिव वर्ल्ड, ये जो मेटेरियल जितना सारे जगत में जिसने बड़ा छलांग लगाया हो, बड़ा हिम्मत दिखा रहे हो, सारे मेटेरियल वर्ल्ड वो नेगेटिव वर्ल्ड, कोई कीमत नहीं। अगर गुरु वैष्णव जी शरण का पूर्ण कृपा नहीं मिला, धोखेबाजी किया तो तुम धोखेबाजी में पड़ जाओगे, अनंत काल में रक्षा नहीं हो पाएगा। हो सके कि वो धूलिकण है, हो सके कि वो धूलिकण है, लेकिन वो अपराकृत जगत का धूलिकण है, गोलोक वृंदावन का, वैकुंठ का, उसका कीमत तुम्हारा ये जड़ जगत का मेटेरियल वर्ल्ड से, इन्फिनिटी मेटेरियल वर्ल्ड इज मच मोर लेस वैल्यूएबल देन वन डस्ट पर्टिकल
देयर इन दिस ट्रांसेंडेंटल वर्ल्ड। अपराकृत जगत में एक धूलिकण जिसका मूल्य, इसी के खातिर दैट इज वाई प्रहलाद एक्चुअली दैट इज वाई इसके खातिर हमारा उद्धव जी महाराज कोई पागल नहीं था। उद्धव जी महाराज पागल था किस लिए बोला, हमको कुछ नहीं चाहिए, हम गोलोक वृंदावन का एक धूलिकण बनना चाहता हूं। आशा मोह चरण रेणु जूसाम हम सम वृंदावने किमपि गुलुमलता औषधीनम जा दुस्तज सज्जनमाज्य पथंच हित्वा भेजो मुकुंद पदवीम सुतबीम विमिगम। सुति श्रुति पुराण आदि वैकुंठ जगत का एक धूलिकण को आरती उतारता है, सलाम देता, सलामत, अरे महाराज आपका कितना कीमत है। इसीलिए उद्धव जी पागल नहीं है, उद्धव जी ज्ञानीनाम बरह, जितना ज्ञानी है उसमें सर्वश्रेष्ठ है। वो बोला एक धूलिकण बनना चाहता हूं, आसामो एक धूलिकण मेरे को आप ठाकुर जी दे दो। वृंदावन का दो धूलिकण नहीं है, एक वन सिंगल डस्ट पार्टिकल आई लाइक टू गेट। आशा महो अहो, हमारा एक आशा है, क्या आशा महो चरण रेणु, चरण रेणु सिंगुलर नंबर, आज यदि बहुवचन यूज करे प्लूरल नंबर तो क्या होना चाहिए था, रेण वह बहुवचन, बहुवचन नहीं किया, आशा महो चरो, आशा महो चरो रेणु इस सिंगुलर नंबर। तो उद्धव महाराज का दिमाग कितना सही है, देखो बोले अपराकृत जगत का एक धूलिकण मेरे को ठाकुर जी दे दो, मेरा मस्तक पर मैं कितार्थ हो जाऊं, मालामाल हो जाऊं। लेकिन हमारा दिमाग कितना खराब हो गया, देखो इतना आनंदमय जगत का इतना खबर देने से भी मैं वो पैसा का पीछे दौड़ रहा हूं, मेरे को बैंक बैलेंस चाहिए, चोरी करना चाहिए सब। अरे ठाकुर जी का गुरु वैष्णव का एक पैसा कोई चोरी करे उसका अनंत काल में रिहा नहीं होगा। जगन्नाथ बाबा जी महाराज बोल के गया, जगन्नाथ बाबा जी महाराज बोला जड़ जगत का कोई चोर का कभी भी मंगल हो सकता, जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज बोला जड़ जगत का कोई चोर का कभी मंगल हो सकता, लेकिन अपराकृत जगत में जो आया मठ में मंदिर में कुछ घुमा दिया पैसा, अनंत काल में उसका रिहाई नहीं। जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज बोले मेरा पास जो कुछ भी है सब ठाकुर जी का है, मेरा कुछ नहीं है। तो ये जो अपराकृत जगत, इसका उदाहरण इतना दिया क्यों, इसको समझाने के लिए, जो अपराकृत जगत अपराकृत हर वक्त बोलते रहते हो गलक वैकुंठ गलक वैकुंठ, अरे बोलते तो रहते हो, तोता का माँ भी अनुभव किया, कभी अनुभव नहीं किया। आपका अंदर में जो आत्मा है वहां वैकुंठ गोलोक का पूरा तमाम स्ट्रक्चर, ये आत्मा का क्वालिटी सब है, एक पहाड़ चेतन है, एक पानी चेतन है, एक धूलिकाना चेतन है, एक वृक्ष चेतन है, चेतन नहीं है भरपूर चेतन, नथिंग इज देयर, चेतन चिष्ट बना हुआ, तुम्हारा बॉडी मेटेरियल चिष्ट बना हुआ, अंदर में चेतन है छोटा सा, लेकिन वहां जो कुछ भी है धूलिकण से लेकर पहाड़ पेड़ पौधा से लेकर जो कुछ भी है सब चेतन ही चेतन। मेरा बात समझाने, इसी बात को समझाने के लिए इतना शब्दों हमने खर्चा किया, क्योंकि हम अगर समझाने में असमर्थ है इट इज माय फॉल्ट, क्योंकि हम समझा नहीं, दैट्स व्हाई आई कैन नॉट मेक यू रियलाइज दैट पॉइंट। व्हाट आई कैन रियलाइज, आई कैन इनकल्केट माय फीलिंग इनसाइड योर हार्ट। हम अगर खुद अनुभव कर सके गुरु की कृपा से, वो एक एक चाहे हजारों लाखों आदमी रहे और दस आदमी रहे फर्क नहीं पड़ता, उसका अंदर में अनुभव आएगा। प्रहलाद महाराज का कहना कितना कीमत है, काल हम चर्चा, ये तो इन दिनों में ही चर्चा ही चलेगा। प्रहलाद महाराज ने रो रो कर कहा ठाकुर जी एक तो आपका कथा ही है, लेकिन कथा में तो मन नहीं लगता, और ठाकुर जी आपका पास जाने का तो दूसरा कोई रास्ता है नहीं, और मेरा मन दुष्ट है कैसे जाऊं, बेसहारा हूं मैं। प्रहलाद महाराज, तो प्रहलाद महाराज का शिक्षा कितना सुंदर है, प्रहलाद महाराज का शिक्षा में ये आ रहा है कि आप अपराकृत जगत का
जो वाणी है, जो अप्राकृत गुरु वैष्णव का मुखारविंद से निकल रहा है, उसका सहारा ले लो और ये जगत का बंधन को काट कर चले। यही तो बोल रहे ना, व्हाट इज द मोटिव ऑफ प्रहलाद महाराज? प्रहलाद महाराज का कहने का क्या मोटिव है? यही तो मोटिव है ना ये ठाकुर जी, आपका कथा कीर्तन ही तो सब कुछ है, लेकिन कथा तो मन नहीं लगता, और कथा भी ऑर्डिनरी कथा होने से होगा नहीं। जो रियलाइज सोल है, अप्राकृत जगत का जो गुरु वैष्णव है, पावरफुल, एक एक शब्द मार फाट के हृदय का जितना सर डर्टीनेस खोल के फेंक देगा, वो संत महात्मा का वाणी सुनना है हमको। कोई गप नहीं सुनना है हमको, कोई गप नहीं सुनना है। जो खुद रियलाइज किया वो रियलाइज दे, रियलाइजेशन दे सकता है। प्रहलाद महाराज का यही तो बात है, ठाकुर जी मेरा मन नहीं लगता, और ये आपका कथा वाणी यही तो एकमात्र रास्ता है। फिर उधर से आओ व्याख्या, ये अप्राकृत जगत का वाणी जो है, वाणी वैभव है, इसको कौन संरक्षण करने वाला है? हु इज द प्रोटेक्टर? गुरु वैष्णव। कम टू द पॉइंट, कैसे लॉजिकली मैं रह रहा हूं। फर्स्ट पहला दिन जो बताया कौन सच्चा साधु कौन नकली, इस पॉइंट में फिर आएंगे, पिछले कई दिन से पागल बन जाओगे। सेकेंड पॉइंट आ रहा है, प्रहलाद महाराज जो बोल रहा है संत महात्मा का तो वाणी कहां से आ रहा है? ठाकुर जी तो अपना वाणी नहीं बोलेंगे ना, प्रहलाद महाराज का, ये तो लॉजिक है। जब प्रहलाद महाराज कह रहे हैं कि आपका वाणी, वाणी तो कोई बोलेगा, वाणी का तो धारक वाहक तो कुछ होगा, कोई बोले संत महात्मा। वो संत महात्मा जो अप्राकृत जगत का वाणी का धारक वाहक है, आधार है। ये बात को बोला था ना, कुछ समझा नहीं, फुलिश। जब प्रभुपाद वाणी स्वरूप, प्रभुपाद का जो कृपया हरिकीर्तन मूर्ति धर्म, हरिकीर्तन जब मूर्ति पकड़ कर आए, वो जो भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद, हमारा समझ में नहीं है। हम सोचा है कि आदमी है, गोड़ा गोड़ा सा लंबा सा एक आदमी है, माधव को सिमरण लंबा सा एक आदमी है, देखने में बहुत सुंदर, ये समझा हमने। गुरु वैष्णव का जो वाणी जो स्वरूप है हम समझा नहीं, आई एम टोटली फेल्योर इन भजन लाइन। तीर्थ महाराज ये छोटा सा एक नाटा सा आदमी है, शास्त्र ठीक है, ये तीर्थ महाराज का परिचय नहीं है। तीर्थ महाराज का परिचय है उसका वाणी में, सच्चा महात्मा का परिचय है उसका वाणी में, समझा मेरा बात। इसीलिए भगवान श्री कृष्ण को दिखाई नहीं पड़ता, लेकिन भागवत को कृष्ण का स्वरूप माना, वाणी स्वरूप। परीक्षित महाराज के सामने सुखदेव गोस्वामी जी ने बता दिया 100%, हे राजन ये भागवत कोई किताब नहीं है, ये भागवत कोई किताब नहीं है, तो महाराज क्या है? बोले साक्षात कृष्ण एव ही, कृष्ण हिमसेल्फ, कृष्ण हिमसेल्फ प्रेजेंट है इन द फॉर्म ऑफ साउंड वाइब्रेशन, शब्द ब्रह्म का रूप में। इसी व्याख्या को खोलते चले गए हम, पागल बन जाओगे आनंद में। तो ये प्रहलाद महाराज कहना है, किसी पक्का संत महात्मा का जवान पे जो आपका वाणी निकल के आ रहे हैं, अप्राकृत वाणी का जो धारा, वो सुनने का मेरा हिम्मत नहीं है। तभी ना बात, वाणी तो आसमान में नहीं रहेगा, कोई संत महात्मा तो बोले। प्रहलाद महाराज का दुख है, दुख भरे नाले। प्रहलाद महाराज जी अपना दुख भरे नाले कह रहे हैं कि नृसिंहदेव के सामने कि मेरा तो मन कचड़ा है, हैं दुरित दुष्ट मसाधु तीव्रम कामातूरम हर्षशोको वैशनार्थम, काम क्रोध लोभ से कभी आनंद हुआ फूल उठे, कभी दुख हुआ मर गया। एक साधु का ऐसा हालत नहीं है, हाँ अपमान करो फिर भी स्थिर है, मान सम्मान दो फिर भी स्थिर है, वो कोई लूटने के लिए नहीं आता है, कोई संत महात्मा देने के लिए आता है। इतना मूर्ख है आदमी, सोचता है कि संत महात्मा लूटने के लिए आया है, उसको शासन करो, उसको कंट्रोल करो, उसको जेल खाना में भर दो, नुकसान तो तुम्हारा है, नुकसान तो संत महात्मा का नहीं, तुम्हारा नुकसान है, तुम ले नहीं पाया और जिंदगी में ले भी नहीं पाओगे, कैसे ले पाओगे?
तो प्रहलाद महाराज का कहना है, आज जो कहता, आज जो श्लोक देके शुरू किया, उस श्लोक में फिर वापस आए मैं, काल इसका पूरा व्याख्या हो। प्रायेण देव मुनयो सभी मुक्ति कामा मौनम चरन्ति विजनीन पराथ निष्ठा नैतान विहाय किपनान विमुक्षये को नान्यम तदस्य शरणम भ्रमतो नुपसे। वांछाकल पतुर्वश्य के पास पतितान पावन भो वैष्णव्यो नम। काल इस श्लोक का व्याख्या हो पाएगा। प्रहलाद महाराज कह रहे हैं कि हम उतना स्वार्थी नहीं है ठाकुर जी, हम जंगल में चले जाए अपना मंगल करेंगे, ये सब जगत का मंगल के लिए संत महात्मा का विचरण होता है, लेकिन हम इतना बोखा है, इतना मूर्ख है, समझ नहीं पाते। जगत का मंगल के लिए संतों का विचरण होता है, हम सोचता है उसका पीछे भी कोई उसका अपना कुछ पॉलिटिक्स है, इतना बोखा।